बच्चों, आज देखते हैं कक्षा 9वीं में दूसरी इकाई में चौथी कविता है सिंधु का जल। कवि है अशोक चक्रधर। कवि है अशोक चक्रधर। कवि ने सिंधु का जल कविता में बताया है कि सिंधु सभ्यता प्राचीन सभ्यताओं में से एक है। यह सिंधु नदी से जुड़ी हुई है। इस नदी ने बहुत उथल पुथल देखा है। यह सभी लोगों के साथ समभाव रखती है और हिंदू मुस्लिम सबकी प्यास बुझाती आई है। प्रस्तुत कविता में कवि ने सभ्यता, संस्कृति, इंसानियत, सर्वधर्म समभाव, पर्दो, कातरता आदि मानवीय गुणों पर प्रकाश डाला है। चलो बच्चों, देखते हैं कविता की पंक्ति। सतत सतत प्रवाहमान जीवन की पहचान, मैं एक गीली हलचल हूँ, मेरे स्वर में कलकल है, मैं जल हूँ, सिंधु यानी धरती पर सभ्यताओं का आदि बिंदु। मेरे ही किनारे पर संस्कृति ने सांस ली, मेरे ही तटों पर इंसानियत के यज्ञ हुए, गति कभी मंद न हुई मेरी, गति के चंचल पर भावना में अचल हूँ, मैं सिंधु नदी का पावन जल हूँ। मैं नहाने वाले से नहीं पूछता उसकी जात, उनका मजहब, उनका धर्म, मैं तो बस जानता हूँ जीवन का मर्म। ओ लहरें जो सहसा उछलती है, सदा जिंदगी की ओर मचलती है, प्यास बुझाने से पहले मैं नहीं पूछता दोस्त है या दुश्मन है। मैल हटाने से पहले नहीं पूछता मुस्लिम है या हिंदू है। कवि कहते हैं कि मैं निरंतर गतिमान हूँ और यही मेरे जीवन की पहचान है। मेरे स्वर में कल कल की ध्वनि है। मैं सिंधु नदी का जल हूँ। धरती पर सभ्यता का उदय मेरे ही तट पर हुआ था। मेरे किनारे पर संस्कृतियां पनपी, इंसानियत फैली, मेरी गति कभी मंद नहीं हुई। मेरी गति चंचल है परंतु मेरी भावना अचल है। मैं सिंधु नदी का पवित्र जल हूँ। मेरे जल में जो लोग स्नान करने आते हैं, मैं उनसे कभी उनकी जाति और धर्म के बारे में कभी नहीं पूछता। मैं तो बस जीवन के सार को जानता हूँ। मेरी लहरें सदा आगे बढ़ने के लिए मचलती रहती है, उनमें जीवन है। मेरे जल में प्यास बुझाने जो लोग आते हैं, मैं उनसे कभी नहीं पूछता कि वो मेरे दोस्त है या दुश्मन है। मैं मैल हटाने से पहले लोगों से यह नहीं पूछता कि वे मुस्लिम है या हिंदू है, कभी नहीं पूछता। आगे की पंक्तियां देखते हैं कि मैं तो सबका हूँ, मैं तो सबका हूँ और जी भर के पिए, छोटी छोटी संस्कृतियां नदियां दौड़ी दौड़ी आती हैं, मुझ में सभ्यताएं समाती हैं, घुल मिल जाती है, लेकिन क्या बताऊँ और कैसे कहूँ, कभी कभी बहता हुआ आता है लहू, जब मेरे घाटों पर खनकती है तलवारें, गूंजती है टापे, गरजती है तोपे, होते हैं धमाके और शहीद होते हैं रन बाकुरे। बाके में नहीं पूछता कि वे थे कहाँ, मैं नहीं देखता कि वे यहाँ के हैं कि वहाँ के हैं, मैं तो सब घाव धोता हूँ। विधवा की आंखों में आंसू बनकर मैं तो रोता हूँ। ऐसे बहू या वैसे प्यारे मनुष्यों, बताओ कैसे मैं सिंधु में बिंदु हूँ, बिंदु में सिंधु हूँ, लहराते बिंबों में झिलमिलाता इंदु हो। इंदु यानी चंद्रमा, बिंब यानी आभास, बिंब यानी आभास। कवि कहते हैं मेरा जल सबके लिए है। मैं जानता हूँ कि यहाँ आने वाला सब जी भरकर इस जल का पान करे। अनेक छोटी छोटी नदियाँ तोड़ी तोड़ी आती हैं और मुझमें समा जाती हैं। अनेक सभ्यताएं संस्कृतियाँ मुझमें घुल मिल आती हैं, लेकिन क्या बताऊं, कैसे बताऊं, कभी कभी मेरे जल में खून भी बहकर आता है। मेरे घाटों पर लड़ाइयाँ होती हैं, तलवारें खनकती हैं, घोटों की टापों से
वातावरण गूंज उठता है, तोपें गरजती हैं, धमाके होते हैं और अनेक वीर योद्धा शहीद हो जाते हैं। मेरे लिए वे रणबांकुरे थे। तभी मैं कभी नहीं पूछता कि वे कहाँ से थे, कहाँ से आए थे। मैं तो सबके घावों को धोता हूँ। अनेक विधवाओं से, अनेक विधवाओं के आंसू उनके नेत्रों से निकलकर मेरे जल में समा जाते हैं। प्यारे मनुष्यों में कैसे भी बहू, मैं सिंधु नदी हूँ। मेरे लहराते जल में इंदु का अपना प्रतिबिंब दिखाता हूँ। मेरे लहराते जल में इंदु का अपना प्रतिबिंब दिखाता हूँ।